फ्रेंड्स, आज मैं आपको कफ एंड कोल्ड का ट्रीटमेंट बताऊंगी नंबर थेरेपी के थ्रू। आप कोल्ड एंड कफ को अपने कैसे ठीक कर सकते हैं सिर्फ एक हाथ में एक नंबर लिखकर। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे कफ एंड कोल्ड कैसे होता है। जब भी मौसम चेंज होता है, गर्मी से हम सर्दी की तरफ होता है, या बारिश से सर्दी होती है, या सर्दी से गर्मी होती है, तो जैसे जैसे मौसम में चेंजेस आते हैं तो कुछ लोगों में देखने में मिलता है कि जैसे ही मौसम चेंज होता है तो खासतौर से जो छोटे बच्चे होते हैं उनको खांसी जुकाम बहुत जल्दी हो जाता है, या कोई भी मिडिल एज का होता है, किसी भी एज ग्रुप का होता है जिसकी इम्यूनिटी सिस्टम थोड़ा कमजोर भी होता है, तो उनको कफ एंड कोल्ड बहुत जल्दी हो जाता है। तो फ्रेंड्स, घबराएं नहीं और घर बैठे ही आप इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। बस आपके पास स्केच पेन्स होने चाहिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, हमें जिन स्केच पेन्स की ज़रूरत है वो मैं आपको बता देती हूँ कि एक हमें डार्क ग्रीन कलर चाहिए और एक हमें येलो कलर का स्केच पेन चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले हम अपना लेफ्ट हैंड लेंगे और इसका फ्रंट पोर्शन लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और ये जो हमारा इंडेक्स फिंगर होती है और ये जो हमारा थंब है उसका जो मिडल जो उसका जॉइंट होता है, तो जॉइंट से फ्रेंड्स हम थोड़ा सा नीचे की तरफ जाएंगे। ये जो आप देखेंगे थंब का जो ये इधर से ये जो एंड आएगा उसका ये वाला पोर्शन फिंगर का और थंब का जो जॉइंट से जो थोड़ा इधर आएगा, जो हमारा ये जो लाइन होती है वो आपस में जो मिड पॉइंट होता है जो टकराता है, ये यहाँ पर फ्रेंड यहाँ पे हम लिखेंगे ग्रीन कलर से -45। तो फ्रेंड्स देखिए, आप ऐसे हम यहाँ पे लिख देंगे ग्रीन कलर से। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम एक नंबर और लिखेंगे फ्रेंड्स। उसके लिए हमें अपने राइट हैंड की ज़रूरत होती है, तो हम अपना राइट हैंड लेंगे फ्रेंड्स और राइट हैंड का बैक साइड लेंगे फ्रेंड्स। ठीक है, तो बैक साइड पर ये जो हमारी 4 फिंगर्स होती हैं आप इसको ऐसे डिवाइड कर लेंगे 2 ईच में, 2 अलग अलग कर लेंगे पोर्शन में डिवाइड करके। और फ्रेंड्स, जो इसकी ये जो साइड होती है, जो बीच का मिड पॉइंट होता है, यहाँ से थोड़ा सा रिंग फिंगर की तरफ, इधर की तरफ, बाहर की तरफ, रिंग फिंगर की तरफ आप यहाँ पर येलो स्केच पेन से यहाँ पे आप लिखेंगे -55। देखिए फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा आपको इतना इजीली विजिबल नहीं होगा, मैं फिर रिपीट कर देती हूँ कि इसमें आप लिखेंगे -55। ये येलो स्केच पेन से आप लिखेंगे। तो फ्रेंड्स, ये मत सोचिएगा कि आपको ये विजिबल नहीं हो पा रहा है तो इससे ये ट्रीटमेंट फिर भी होगा। आप बस इसमें -55 लिख देंगे तो इससे ही ये ट्रीटमेंट हो जाएगा। आप ये देखेंगे कि कुछ टाइम बाद जैसे आपको जो खांसी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है या कोल्ड हो रहा है तो आप इसमें रिलीफ पाना शुरू कर देंगे। फ्रेंड्स, ये इतना इफेक्टिव ट्रीटमेंट है कि आप जब इसको अप्लाई करेंगे तो आप उसके कुछ टाइम बाद ही आपको ऐसा लगेगा जो खांसी बहुत ज़्यादा आ रही थी या नोज से बहुत ज़्यादा वाटरी हो रहा था, पानी बह रहा था बार बार, कोल्ड जो हो रहा था, तो वो आप उसमें देखेंगे कि काफ़ी रिलीफ आपको मिलना शुरू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप इसको अप्लाई करके देखिए और मुझे फीडबैक भी आप दे सकते हैं इस बात का कि आपको कैसा रहा। तो फ्रेंड्स, और वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल पे आप विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर आपको कलर थेरेपी, ऑरिकल थेरेपी, एक्यूप्रेशर, नंबर, कलर थेरेपी के आपको वीडियोस मिलेंगे। और थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।